यार देख सकते हैं जैसे कि हो गया है शाम। तो गाइस यार दुकान से आने के बाद गाइस मैं आया था घर। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस कैसे हैं आप लोग? आई होप गाइस आप सभी अपने घरों में अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो चलिए गाइस आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि देख सकते हैं गाइस मैं हूँ अभी अपने शॉप पे, और ये है गाइस अपने शॉप का नज़ारा। देख सकते हैं डिज़ाइन कैसा है। इस साइड ये है इंटीरियर शॉप का, ये देख सकते हैं। उधर आगे साइड एक अपना सब्जी दुकान भी है, मेन रोड इस साइड। तो ये है अपना शॉप का आगे साइड, ये मेन रोड है गाइस, और ये है अपने शॉप का डिज़ाइन। तो हेलो गाइस, जैसे कि मैं हूँ अभी अपने शॉप पे, और मेरा शॉप कहाँ है आप सभी को मैं बताऊँगा। ये है गाइस अपना रिपेयरिंग टेबल। अपन यहाँ रिपेयरिंग करते हैं। बहुत से सामान रखे हुए हैं, बहुत से सामान नहीं भी रखे हुए हैं। अभी शुरुआती है गाइस अपना, जैसे कि ये है गाइस असेंबली मशीन, ठीक है। और ये है आयरन, ठीक, सोल्डिंग आयरन। और ये बैटरी बूस्टर है। और ये है गाइस, इससे अपन ग्लास को निकालते हैं। और ये है स्मार्ट चार्जर, ठीक है। तो लगभग गाइस अपन पूरी तरह से दुकान को रेडी नहीं किए हैं, क्योंकि बहुत ही खर्चा कर दिया गाइस, और अपने पास में बजट नहीं था। तो धीरे धीरे अपन सब कुछ करेंगे। तो देख सकते हैं सामने साइड, इस साइड देख सकते हैं ये जो डिज़ाइन लगाए हुए हैं अपन, बढ़िया डिज़ाइन दिख रहा है कि नहीं प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और कांच को अभी पूरा नहीं लगाए हैं अपन, क्योंकि अगर कांच लगाएंगे तो अपने को गाइस AC भी लगवाना पड़ेगा, इसीलिए अपन थोड़ा सा लगाए नहीं कांच। तो धीरे धीरे अपन कांच भी लगा रहे हैं गाइस, AC भी लगेगा, सामान भी डालेंगे। तो गाइस दुकान क्या है, मज़ा जाएगा। आपको थोड़ा सा छोटा सा दुकान रहेगा, क्योंकि गाइस उस साइड तो आपको पता ही होगा कि उस साइड अपन सब्जी का काम भी करते हैं। तो आज से अपना ब्लॉग कंटिन्यू स्टार्ट होगा, तो प्लीज़ वीडियो में देख सकते हैं गाइस। अभी हम लोग साइड चल रहे हैं, और ये लोग दुकान में। तो गाइस यार बहुत ही दुख कर रहा है आज, देख सकते हैं। तो गाइस यार अभी हम लोग जा रहे हैं सैलून, देख सकते हैं सुपर सैलून हमारे कॉम्प्लेक्स का। ये सैलून गाइस बहुत ही फेमस है, देख सकते हैं। इधर से एक वर्कर मिलेंगे इधर, ये हीरा ठाकुर और ये सुमित ठाकुर। और छत्तीसगढ़िया मन माया माँ बौरा जाता, सॉरी चंदू ठाकुर। कटिंग एक नंबर सर, आइए यहाँ बाल कटाइए और रेडी हो जाइए। तो गाइस मेरा मोबाइल अभी बना हुआ नहीं है, अभी हम बनाएंगे कंटिन्यू इसको। तो कृपया करके AC का मजा लिया जाए, बोल के हम यहाँ आए हुए हैं। और अबे गजब दिख रही है, वैसे मैं नहीं बोला था, देख सकते हैं सर। अरे हीरा ठाकुर वायरल कर रहा हूँ, ठीक है। गजब दिखाते ना। ये है गाइस अपने कॉम्प्लेक्स का हरीश सुपर सैलून। सुपर से ऊपर कहाँ पर है, गजब आते आ रहा है। लेकिन ये है गाइस हमारे मेन रोड का नज़ारा, देख सकते हैं। वो है गाइस अपना एक छोटा सा सब्जी का शॉप, और ये जा रहे हैं हरीश भैया जिनका सैलून है, देख सकते हैं। मेन रोड में ही है अपना शॉप। बगल वाला इस साइड से जाओगे तो ये मेन रोड साइड पड़ेगा, और ये है चौक में। तो गाइस यार अभी हम देख सकते हैं इलेक्ट्रिक का काम कर रहे हैं, क्योंकि गाइस अपने को वो वाले शॉप में, वो सामने वाले शॉप में गाइस अपने को दिख नहीं रहा होगा आप लोगों को। वो सामने वाले शॉप में अपने को ना क्या है गाइस, अभी फैन फिट करना है। काम रेडी है ये रहा, अभी इसको फिट करेंगे गाइस इलेक्ट्रिक वायर को।
टाइम लगेगा अपने को। तो गाइस यार लगभग हमारा काम कंप्लीट हो गया है, लेकिन अभी हम लोग जा रहे हैं गाइस वो वाले शॉप। क्योंकि गाइस अभी हम लोग वो वाले शॉप जाएंगे और जल्दी से कनेक्शन करके वापस आएंगे और नाश्ता करेंगे। लगभग इधर का काम कंप्लीट हो गया है। बहुत गर्मी है गाइस, नहीं से जा रहा है। अभी समझ में नहीं आ रहा है कि गर्मी है कि बरसात है, लेकिन बहुत धूप कर रहा है। तो गाइस यार दुकान से आने के बाद गाइस मैं आया था घर। तो गाइस यार हम लोग आ गए हैं गाइस अभी रायगढ़ से घर। तो बहुत काम था गाइस, इसीलिए मैं रायगढ़ गया हुआ था। तो अब हम काम करने वाले हैं अपने शॉप में। तो देख सकते हैं गाइस थोड़ा इवनिंग का नज़ारा इधर। और ये है अपना रिपेयरिंग टेबल, और ये आया है अपने पास एक मोबाइल। तो जल्द से जल्द हम इसका कॉम्बो चेंज करेंगे, डिस्प्ले। तो चलिए गाइस वीडियो में तक बने रहेगा। अभी इवनिंग का नज़ारा आप सभी को बताएंगे कैसे दिख रहा है इवनिंग का नज़ारा। तो प्लीज़ वीडियो में तक बने रहेगा। सबसे पहले इस काम को ख़त्म करना होगा अपने को। तो गाइस यार हम लोगों ने एक काम कंप्लीट कर लिया है। अब हम करने वाले हैं एक सेकंड काम। और गाइस अभी बज रहा है लगभग इवनिंग का टाइम हो रहा है, लगभग 5:30 हो रहा है। और हमारे पास गाइस अभी एक मोबाइल और आया हुआ है, तो अभी हम इसको थोड़ा रिपेयर करते हैं। तो आशा करता हूँ आप सभी को ब्लॉग अच्छा लग रहा होगा। आप सभी को इवनिंग का टाइम बाहर साइड दिखाऊंगा कैसे दिख रहे हैं। इसको बनाते हैं, कैसे बनेगा। ठीक है अंकल बताइए क्या हाल चाल। थोड़े देर पहले नहीं आते आप, आईडी तुरंत बन किया हूँ। सुबह से लेकर शाम तक काम करते करते गाइस अपने को क्या है थोड़ा सा नींद लग रहा है। क्या है गाइस अपन गए भी नहीं थे ना घर आराम करने के लिए, इसलिए थोड़ा सा नींद भी लग रहा है। और सामने वाला दुकान भी अब हम ही लोग का है गाइस, तो थोड़ा सा देखना पड़ता है। आज थोड़ा सा दुकान खाली खाली भी लग रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है। हालांकि काम हो गया आज का। तो गाइस अगर आप वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हमारे साथ जुड़े रहिएगा। और बरसात का महीना भी आ रहा है, तो यार देख सकते हैं जैसे कि हो गया है शाम। और गाइस हम लोग हैं अभी अपने शॉप पे। ये देख सकते हैं बाहर का नज़ारा कैसा दिख रहा है। सामने वाला गाइस अपना ही शॉप है, वहाँ थोड़ा भीड़ भाड़ लगा हुआ है। काम तो आज बहुत किए गाइस लगभग। तो गाइस यार देख सकते हैं काम हम सब कर लिए अपन, और एक दो काम बचा था उसको भी कंप्लीट कर लिए। इस कैमरे में बढ़िया रहे नहीं। तो गाइस यार आप सभी मेरा वीडियो देखते होंगे, और मैं बहुत दिनों बाद ही अपने चैनल पे वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो इस प्रोसेस को अपन कंटिन्यू जारी रखेंगे और अपने शॉप के साथ ब्लॉग कंटिन्यू करेंगे। बहुत शाम हो गया गाइस, लगभग 8:30 होने वाला है अभी। तो हेलो गाइस, जैसे कि देख सकते हैं दुकान से अपन आ गए हैं घर की ओर।
और लगभग गाइस अपन खाना वाना खा के अभी हम लोग हैं छत पे, और देख सकते हैं छत का नज़ारा कैसा है। तो देख सकते हैं गाइस नाइट का व्यू कैसा दिख रहा है। अभी हम लोग हैं अभी छत पे, देख सकते हैं उस साइड से इस साइड तक ये हम ही लोग का मोहल्ला है। बहुत ही नाइट है गाइस। इधर रामचरण भी क्या कर रहा है। तो चलिए गाइस, आप सभी को गुड नाइट, और ब्लॉग में एंड तक बने रहने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। और मिलते हैं कल एक नेक्स्ट ब्लॉग में, एक नेक्स्ट स्ट्रगल लाइफ में। और ऐसे ही मेरे वीडियो को देखते रहिएगा और मुझे लाइक और सपोर्ट करते रहिएगा। तो चलिए गाइस चलते हैं।